आप लोग मुस्कुरा रहे हो, रो रहे हो, कुछ तो बोलो यार। एक लतीफा हिंदी चलेगा। एक कवि जी थे, जब जा रहे थे देखा कुएं में कोई गिर गया, छपाक की आवाज आई, गया कुएं से उन्हें निकाला। बहुत कोशिश करने के बाद तो कुएं से बाहर निकला। कभी आपने मेरी जान बचाई, जो भी महान है, अब बताइए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, क्या कर सकता हूँ। बैठा रहा, कवि आदमी, मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मेरी 2-4 कविताएं आप सुन लीजिए, कविताएं पूरी हो जाए बस। उसने एक कविता वो सुनी, दूसरी कविता कही वो सुनी, जब तीसरे शुरू करने वाला था तो फिर कुएं में कूद गया। अभी एक पूछा क्यों, कहा कि मैं अंदर थी।